पता चल ही रहा। यहाँ पे अभी एक पहले से गाड़ी लगी हुई है, उसका काम चला हुआ है और जैक पे खड़ी की हुई है हमारी गाड़ी। हेलो एवरीवन, गुड आफ्टरनून, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। टाइम 2:40 हो रहे हैं। हमने जाना था कहीं पर, वो प्लान हमारा कैंसिल हो गया। उसके बाद फिर अब मैं जा रही हूँ पापा के साथ गाड़ी की टायर चेंज करवाने। हम जाएंगे शाम को, उससे पहले मैं काम कर लूँगी थोड़ा बहुत और उसके बाद फिर चलेंगे हम। पता नहीं कब आएंगे घर, ये तो नहीं है पता। 2 hours later. पता चल ही रहा। ज्यादा हटना ना। दवाई बांधो खाली गिरा बारी ने
आई है मुझे कहा लेने नहीं हुआ है। ग्राम रहे A few moments later. गर्मी इतनी ज़्यादा है तो जूस पी लीजिए आप लोग भी। मैं तो पी रही हूँ जूस। हमने गाड़ी साइड में लगा दी है। यहाँ पे अभी एक पहले से गाड़ी लगी हुई है, उसका काम चला हुआ है, तो तब तक हमने सोचा जूस पी लेते हैं और साइड में बैठ जाते हैं आराम से। A few moments later. मैं इसलिए बैठी हूँ साइड में क्योंकि मैं भी सीख जाऊँगी कुछ ना कुछ, और देख के तो सभी सीखते हैं। वैसे अगर खुद टायर खोलो और जैक वगैरह लगाओ तो इतना ज़्यादा टाइम लगता है, और हम अगर शॉप में जाते हैं तो बंदा एक मिनट में सारे नट खोल के टायर साइड में रख देता है। मेरे को लगता है आज हमें यहाँ पे रात हो जाएगी और हम रात को पहुँचेंगे घर। हम पहुँचेंगे 8 या 9 बजे तक घर में, क्योंकि देख के तो ऐसा लग रहा है जैसे तरीके से काम हो रहा है। 7:22 हो गया, मैं ये रखा हुआ है टायर और जैक पे खड़ी की हुई है हमारी गाड़ी। मैं आराम से यहाँ पे बैठी हुई हूँ रोड के साइड में। ऐसे कुछ व्यू है यहाँ पे। अंकल फिल्टर साफ कर रहे हैं गाड़ी का। फोन में है सिर्फ 10% चार्जिंग। क्या होगा अच्छा, पिछली साइड देखो, व्यू देखो, व्यू। 2 hours later. गाड़ी का काम करवाते करवाते कब 8 बज के पता ही नहीं चला, और अब हम घर ही जा रहे हैं सीधा। A few moments later. हम घर पहुंच गए यार। 2 घंटे इंतजार किया टायर चेंज करने का, पर मैंने भी देख लिया कैसे कैसे टायर चेंज करते हैं, बताया। खाना खा के अब मैं जा रही हूँ सोने के लिए। आज के ब्लॉग का एंड यहीं पे करते हैं। मिलते हैं नए ब्लॉग के साथ। बाय बाय। सब्सक्राइब करके जाना। बाय बाय।